जय जगन्नाथ। मेरी यूट्यूब फैमिली सस्मिता ब्लॉगर है, आप लोग सभी का स्वागत करती हूँ। जितना भी सब्सक्राइबर है और व्यूअर्स है सभी चुस्त होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं भी ठीक हूँ। मेरे एक सब्सक्राइबर है जो मुझे रिक्वेस्ट की थी, बहुत रिक्वेस्ट की थी, तो सिनेजिक चैलेंज करके पाउडर के साथ करना बहुत ही रिक्वेस्ट की है। बहुत सारे मेरे जितना भी व्यूअर्स है तो बहुत रिक्वेस्ट की है चैलेंज करना, एक नोज़ ब्लोइंग का और एक जो क्या है, हाँ, मिस पेशेंस चैलेंज करना, मेसी पेशेंस चैलेंज करना। तो आई होप सो मैं सभी को निराश नहीं होने दूंगी, सभी का चैलेंज फुलफिल करूंगी। आई होप सो आप निराश मत होना। तो एक व्यूअर्स मुझे बोले थे तो एक पाउडर के साथ सिंजिंग चैलेंज करना, तो मैं खास उनके लिए ही वीडियो कर रही हूँ। ठीक है, चलो और बात नहीं करेंगे, वीडियो स्टार्ट करते हैं। नहीं तो लॉन्ग वीडियो हो जाएगी, फिर आप लोग नहीं देखेंगे। मैं ठीक बोल रही हूँ ना फ्रेंड्स? तो चलो और बात नहीं करेंगे, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैं दो चीज़ों से ही आज सिंजिंग चैलेंज करूँगी। ठीक है, ये देखिए ब्लैक पेपर देखिए, और ये लाल मिर्च पाउडर देखिए, लाल लाल मिर्च। ठीक है, आई होप सो देखते हैं दो चीज़ के साथ मैं आज करूँगी सिंजिंग चैलेंज, तो किससे ज़्यादा अच्छी आती है। ओके, देखते हैं। तो मैं पहले किसके साथ करूँगी, किसके साथ करूँगी, आप भी बताओ प्लीज़। ओके, मैं पहले ब्लैक पेपर से करूँगी। ठीक है, और आप काउंट करना। तो फ्रेंड्स आप देखते हैं, लाइक नहीं करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, क्या पैसा देना पड़ता है क्या? कंजूसी क्यों फ्रेंड्स? प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट करो ना प्लीज़। मेरे एक फैमिली मेम्बर हो जाइए, मेरे साथ इतने साथ जुड़ जाइए, एक फैमिली मेम्बर हो जाइए। ठीक है फ्रेंड्स, प्लीज़ ये वीडियो आई होप सो आप एंजॉय करेंगे, बहुत फनी वीडियो होगा। ठीक है, आप लोग के साथ। ठीक है, तो और बात नहीं करेंगे, चलो स्टार्ट करते हैं। रेडी, 1 2 3। ओके कुछ भी नहीं होता है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी नहीं आ रही है, नहीं आ रही है फ्रेंड्स। हाथ में लेकर देखते हैं, ये देखिए। मुंह में चला जाता है फिर। आते आते रह गया। देखिए ब्लैक पेपर, जिसे गोल मिर्च बोलते हैं ना, काली मिर्च जो। आप काउंट करना, ठीक है? 2 हुआ है ना? देखिए आपकी फरमाइश में फुलफिल कर रही हूँ, तो प्लीज़ सपोर्ट करना। शायद 4।
कितना हो फ्रेंड्स, 5 ना। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक और अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ शेयर करना मत भूलना, ठीक है, और सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। आपके सारे जो आप चैलेंज बोलते हैं ना, तो मैं श्योर आपकी फुलफिल करूँगी। मैं ट्राई करूँगी करने के लिए, मुझे टाइम से टाइम देना। मुंह में चला जाता है। फ्रेंड्स और नहीं आ रहा है, इसे मुंह में चला जाता है। इसे 5 ही आया है, देखिए। लाल मिर्ची से करेंगे, इससे क्या होता है देखते हैं। अगर आया तो अच्छा, हो तो नहीं आया तो मैं क्या करूँगी, ठीक है। देखिए मिर्ची, बहुत कड़वी है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, मैं हाथों में ली हूँ, देखते हैं। आँखों में चली जाती है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मेरे मुंह में बहुत जलन हो रही है, नाक में, मुंह में, और नहीं कर पाओगी। प्लीज़ इग्नोर करना। तो फ्रेंड्स मिर्ची में, लाल मिर्च में पानी हुआ है, और ब्लैक पेपर में, काली मिर्च में शायद 5 ना। तो बस वीडियो यहीं पर एंड करते हैं, ठीक है फ्रेंड, और नहीं कर पाऊँगी। तो फ्रेंड्स मैं बहुत जल्द आपका रिक्वेस्ट और भी जो चैलेंज आप रिक्वेस्ट की थी ना, मैं श्योर आपके सामने लेकर आऊँगी। तो फ्रेंड्स यहीं पर रखते हैं, ठीक है। आई होप आप सब मज़े कर रहे होंगे। वीडियोस आप लोगों को सभी को अच्छा लगेगा, ठीक है। अब एंजॉय करना
और प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक करना मत भूलना और शेयर करना ही मत भूलना, सब्सक्राइब करना ही मत भूलना। तो फ्रेंड्स अब रखती हूँ, ठीक है, फिर मिलते हैं। बाय फ्रेंड्स।